क्या आप बार बार धूल, मिट्टी और छोटे छोटे कचरे को साफ करने में समय बर्बाद कर रहे हैं? पेश है Xeach का दमदार कॉर्डलेस एयर ब्लोअर, जिसमें मिलता है 1,40,000 RPM का हाई स्पीड ब्रशलेस मोटर, जो तंग जगहों, पीसी, लैपटॉप, कार वेंट्स, कैमरा गियर, पंखों और विंडो कॉर्नर्स से धूल को सेकंडों में बाहर निकाल देता है। सिर्फ 205 ग्राम वजन वाला यह कॉम्पैक्ट और हल्का डिज़ाइन कहीं भी आसानी से कैरी किया जा सकता है, जबकि USB-C रिचार्जेबल बैटरी और 4 स्पीड कंट्रोल आपको ज़रूरत के हिसाब से लो, मीडियम और टर्बो पावर चुनने की सुविधा देते हैं। 140 वाट की पावर और मजबूत एयर प्रेशर के साथ यह मिनी इलेक्ट्रिक एयर ब्लोअर घर, कार, बालकनी, वर्कशॉप और आउटडोर क्लीनिंग के लिए एक परफेक्ट गैजेट है। एर्गोनॉमिक ग्रिप, बैटरी चार्ज इंडिकेटर और कॉर्डलेस पोर्टेबिलिटी इसे हर उस व्यक्ति के लिए शानदार गिफ्ट बनाते हैं जो अपने आसपास की सफाई और स्मार्ट गैजेट्स को पसंद करता है।